ये टॉप लगा हुआ है, स्विच ऑफ है। ये मैंने पहले से ही खोल रखा है। इसमें प्रॉब्लम ये हो रहा था कि जैसे ही हम स्विच ऑन करते हैं, बिना टाइमर घुमाए ही ये ड्रायर चालू हो जाता है। देखिए कैसे, ये मैंने स्विच ऑन किया, ये देखिए, ये इसका टाइमर ऑफ है। ये देखिए, मैं थोड़ा करीब से दिखाने की कोशिश करता हूँ। इसका डोर स्विच भी जो है टच में नहीं है, लेकिन फिर भी ये चल रहा है। ये देखिए सर, एक मोड है इसका, घूम रहा है। मैंने इसके सारे वायरिंग भी चेक किए थे। देखिए ये सारे, मैंने जो नीचे सारे क्लिप देख रहे हो, वो सारे मैंने एक एक वायर चेक किए। इसमें शॉर्टिंग था पर मुझे मिल नहीं रहा था। मैंने इसका कैपेसिटर भी चेंज करके देखा, फिर मोटर भी चेक किया, सब कुछ सही था। फिर मैंने टाइमर भी चेक किया, वो भी सही था। डोर स्विच भी को भी देखा, मतलब सब करके मैं देख लिया, फिर भी ये मोटर चल रहा है। बाद में ये जो मेन लीड है, ये जो मेन लीड है, इसको भी मैंने ये ब्लैक और वाइट वाले भी चेक किया। देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये लगा दिया है। मीटर कंटिन्यूटी मोड पे है, ये नहीं बता रहा है। ब्लैक देखेंगे, ये देखिए, ये ब्लैक बता रहा है। मैंने टच किया है ब्लैक वायर पे, ठीक है। अब मैं इसको वाइट पे टच कराता हूँ। ये देखिए, कोई बीप नहीं है, मतलब ब्लैक वाली वायर सही है। अब इसको हम वाइट पे लगाते हैं। एक्चुअली फ्रेंड मैं अकेले हूँ, इसलिए थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है वीडियो बनाने में। ये देखिए, ये वाइट वाली बता रही है, ठीक है। बट फ्रेंड्स, इसमें मैंने चेक किया, ये जो बीच वाली अर्थिंग की पॉइंट होती है, मेरे को समझ नहीं आ रहा था कि सप्लाई मोटर को कैसे मिल जा रही है। तो मैंने सारे वायरिंग चेक किए, लेकिन उसके बाद मुझे पता चला कि ये जो अर्थिंग की वायर है, ये इसकी शॉर्ट है। ये देखिए बता रहा है, ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अर्थिंग के पॉइंट पे लगाया है और ये वाइट वाले वायर पे बता रहा है। और ये जो कनेक्ट है, ये मोटर से कनेक्ट है, तो ये इसका शॉर्ट बता रहा है, इसलिए ये प्रॉब्लम कर रहा था। ये देखिए, अर्थिंग के पॉइंट पे लगा हुआ है और ये बता रहा है इस पर। अब मैं इसकी सिंपल सा काम करूँगा, वायर कटर की मदद से ये मैं वायर इसकी काट दूँगा, ठीक है। और फिर अब इसको हम लगा करके चेक करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने स्विच लगा दिया है, ऑन भी है स्विच, लेकिन अब ये मोटर नहीं चल रहा है, ठीक है। अब इसका हम टाइमर घुमाते हैं और फिर इसके बाद इसका जो डोर स्विच है उसको हम डायरेक्ट करते हैं रुकिए से। ये देखिए, ये चलने लगा, ये चलने लगा फ्रेंड। तो ये इसमें प्रॉब्लम था
हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए अगर सवाल समझ में आता है तो, और कमेंट कीजिए अगर कोई बात नहीं समझ में आती है तो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।